नमस्कार दोस्तों। खोखला हुआ है मेरे को, बहुत ही खरखर हो रहा है। यहाँ में गसे में बहुत खरखर हो रहा है, तो इसके लिए अपन औषध में बनाएंगे, घरगुती औषध। तो आइए मेरे साथ अडुरसा का वनस्पति का यूज़ करके अपन खोखले का औषध बनाएंगे। ड्राई कफ हो रहा है, बहुत खरखर है यहाँ पे। ठीक है, तो ये अडुरसा का पेड़, ये देखिए, ये अडुरसा का पेड़ है और ये 2 साल पहले मैंने लगाया था, तो इतना बड़ा हो चुका है। तो इसके 4 पत्ते अपने को तोड़ने हैं। ये अडुरसा है ना, ये अडुरसा के 4 पत्ते अपने को तोड़ने हैं और उसके बाद मैं बताता क्या क्या करना है। तो देख सकते हैं आप, मैंने बहुत सारे पत्ते तोड़ दिए हैं अडुरसा के। एक को ये बाहर रास्ते पे है, इसलिए इस पे बहुत सारे धूल जमी होगी, तो इसको सबसे पहले अपने को धो के लेना है। ठीक है, चलो इस पत्ते को धो के लेते हैं। ठीक है, इसके बाद अपने को तुलसी के भी पन्ने चाहिए, तो तुलसी के कुछ 10-15 पत्ते तोड़ के ले लो। देखो मैंने तुलसी के पत्ते तोड़े हैं, इसको धो लेंगे। धो लिया तो पन्नों को लेके आना है किचन में। इसके बारीक बारीक अपने को टुकड़े करने पड़ेंगे चाकू के सहारे। इस तरह अपने को बारीक टुकड़े करके लेने हैं। ये अडुलसा के पत्ते हैं और ये तुलसी के पत्ते हैं। ठीक है, इन पत्तों को अभी मिक्सर के बर्तन में डालो। अब ये मिक्सर से अपने को इसका बारीक मिक्सचर करके लेना है। इस मिक्सर के बर्तन में थोड़ा सा पानी डाल दो। तो ये है मिक्सर। मिक्सर के बर्तन में हमने पत्ते डाल दिए। अब इसको घुमा के लेंगे मिक्सर से। चलो ये मिक्सचर देखो ऐसा हो गया, पूरा बारीक हो गया इसका। ये अडुलसा के पत्ते और तुलसी के पत्ते। सारा मिक्सचर एक बर्तन में निकाल लो और इसको अपने को उबालना है। अभी गैस पे उबालना है। चलो गैस शुरू कर दिया, बर्तन इस पे रख दो। ठीक है, इसको उबालना है अभी 5-10 मिनट, पूरा बॉईल होना चाहिए। इसमें थोड़ा पानी का प्रोपोर्शन बढ़ा दो। अगर आपको ज़्यादा लोगों को देना है तो थोड़ा पानी डाल दो। थोड़ा हल्दी डाल दो। हम हल्दी डाल रहे, 1 पिंच हल्दी डाल रहे। ये थोड़ा ओवा डालते हैं, इसको अजवाइन बोलते हैं हिंदी में, और इंग्लिश में कैरम सीड्स भी बोलते हैं। तो थोड़ा अजवाइन इसमें डालना है। अब इसको बॉईल होने देना है 5 मिनट, 5 या 10 मिनट तक बॉईल होने देना है। ये देखो अपना जो औषध है वो रेडी हो गया है। और ये मैंने ये छाननी से इसको फिल्टर करके इसमें डाला है। ये अभी डायरेक्ट पीना है, इसको डायरेक्ट पीना है। ये बहुत कड़वा रहता है टेस्ट के लिए, तो कड़वापन जाने के लिए आप गुड़ इसमें डाल सकते हैं। दोस्तों ये अडुरसा का हमारा औषध रेडी होगा। इसको मैं टेस्ट करके देखता हूँ अभी। बहुत ही कड़वा टेस्ट है, बट ये सेहत के लिए बहुत अच्छा है। इससे आपका जो खरखर है यहाँ पे, मेरा भी बहुत ज़्यादा खरखर हुआ है, ये खरखर चला जाएगा, घसा एकदम क्लियर हो जाएगा और सर्दी घसा का प्रॉब्लम इससे सॉल्व हो सकता है। तो इससे ये घरगुती उपाय है, बहुत ही किफ़ायती है। आपको कुछ पैसे की ज़रूरत नहीं, सिर्फ अडुरसा के पत्ते लगेंगे। चलो इसी के साथ ये वीडियो ख़त्म करते हैं। आपको वीडियो पसंद आया होगा उम्मीद करता हूँ। शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिए। थैंक यू।